हेलो दोस्तों, थोड़ा डॉक्टर अमन थोड़े लेके हनी टस डाबर का हनी टस रोमेंटी के साथ। बहुत अच्छी कफ सिरप है ये। खांसी कितनी मर्जी पुरानी हो, ये जड़ से ख़त्म कर देती है। इसके दिन में 4 बार आप 2-2 चम्मच पी सकते हो। बच्चों को 3 टाइम दे सकते हो, छोटो बच्चों को भी दे सकते हो गर्म पानी में मिलाकर। ये हर्बल होती है, आयुर्वेदिक, इसका कोई नुकसान नहीं होता। ये सबसे बेस्ट दवाई है खांसी की, डाबर की हनी टस। इसमें हनी, तुलसी, मरठी, सौंठी निष्पा होता है। और इसका MRP 198 रुपये है, जो हर एक मेडिकल स्टोर में आपको आसानी से मिल जाएगी। इसको गर्म पानी में मिलाकर पीने से भी खांसी जल्दी आराम मिलता है। दिन में 4 टाइम 2-2 डॉट ज़रूर लें। और वीडियो देखने लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।